यू शुड एलिवेट योर सेल्फ फ्रॉम विद इन. ये नहीं हुआ तो पढ़ के क्या होगा, डिग्री करके क्या होगा. आपको तो अंदर से एक अभिव्यक्ति आनी चाहिए कि नहीं नहीं, हम अब डिफरेंट हो गए, अब हम वो कोचिंग वाला छात्र नहीं रहे, अब हम मौलिकता और सहजता के साथ में सोचने वाले लोग हैं. इसी थीम पे आज के हमारे पवन गुप्ता सर हैं. आई रिक्वेस्ट प्रोफेसर राजीव संदल टू काइंडली टेक प्रोफेसर श्री पवन गुप्ता जी ऑन द डायस. ए बिग क्लैप फॉर पवन गुप्ता जी. Professor Rajiv Sangal, a great educationist. This is how I see him now. He may have been a gentleman of natural language programming. That's a different thing. But now I see him as an educationist. He can really go from one boundary to other. Do you know that? What is that that permits us to go from, transcend from one boundary to the other? It's the excellence. That's the top line and bottom line, whatever. English is appropriate, kindly take that. So, Professor Sri Pavan Gupta ji is closely known to Rajiv Sangal sir. So I request you, Professor Sangal, to kindly give your views on Pavan Gupta ji first. Thank you, Professor Mandal. Dear students, so I'll introduce Sri Pavan Gupta. Sri Pavan Gupta did his B.Tech from IIT Delhi. After that, an entrepreneur, he was running his own industry. At some point in time, this was running successfully, he said, well, I want to do something different. I don't want to do the same thing rest of my life. And he says that it took him, after he took that decision, it took him some 2 to 3 years before he could get out and hand it, his industry, to somebody else. And then he and his wife sort of went different parts of the country. And his wife, who is a psychologist, had a project on study. And she belongs to Uttarakhand. So they were in Uttarakhand doing this study. And then the villagers there came to him one day, said, can you teach our children? We don't have a school. You seem to have knowledge. You also seem to have a lot of free time. We see you walking around, moving around. So he said, all right, if you arrange, if you do all the arrangements, I will teach. And that's how his journey started into school education. So that school grew, it multiplied by many schools, until one day, some women from that village told him, आप हमारे बच्चों को बर्बाद कर रहे हैं, ना वो घर के हैं ना घाट के हैं, neither are they willing to work at home or in our professions, nor are they going to get a job. They stand on the street corner with their hands in their pocket, because the hand should not get dirty. And that started a journey for which he is well known, questioning the basics of assumption in our education. He and his wife did a lot of research. They also set up a foundation, a society for integrated development of Himalayas.
and they did various studies about education and the role it is playing and what should be done. So he's been doing that. He travels to all parts of the world. He's invited. He talks about education and what education should be. So with that, I will ask Sri Pavan Gupta to tell you himself. मेरी भाषा हिंदी है. आप में से जिसको हिंदी समझ नहीं आती, जरा हाथ उठाए तो मैं फिर अंग्रेजी में नहीं बोलूंगा. इनको हिंदी समझ नहीं आती, तो मैं कोशिश करूंगा. आई ट्राई दैट आई स्पीक इन इंग्लिश इन बिटवीन, बट आई थिंक दोज हु डू नॉट नो हिंदी विल ऑल्सो गेट व्हाट आई एम सेइंग, बिकॉज आई बी स्पीकिंग वेरी simple Hindi. I'll come towards the end of my lecture about why I resist myself from speaking in English, but I'll come to that towards the end. Rajiv Bhai, when he told me and he invited me to this august place IIT BHQ. IIT का ही नाम बहुत है और IIT में जो घुस जाते हैं वो लोग थोड़ा अपने को अलग मानने लगते हैं, पर BHQ की बात कुछ और है. मैं BHQ में करीब फर्स्ट टाइम आई केम हियर वाज अबाउट 10 इयर्स अगो एट द इनविटेशन ऑफ सम प्रोफेसर ऑफ इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग डॉक्टर त्रिपाठी. And when I saw this place, I was amazed, because I have seen IIT campuses, I have seen Powai, I have studied in Delhi, I have also studied in Kanpur. I found this place was fundamentally different from other IITs. I found the architecture different. I found the design different. I found the trees different. यहाँ के पेड़ अलग हैं. If you Bombay IIT की बात इतनी नहीं करूँगा, लेकिन दिल्ली और कानपुर IIT में अगर आप जाएं, तो वहाँ शायद ही आपको फल का कोई पेड़ मिले, शायद ही आपको पीपल का कोई पेड़ मिले, शायद ही आपको बरगद का कोई पेड़ मिले. सबसे ज़्यादा आपको मिलेंगे अशोक के पेड़ वहाँ. और मुझे नहीं पता आप में से कितने लोग इस बात को जानते हैं, पर अशोक की जो वैरायटी IIT में लगाई गई है कानपुर और दिल्ली में, उसमें चिड़िया अपना घोंसला नहीं बनाती. चिड़िया हर पेड़ पे घोंसला नहीं बनाती, और जो वीपिंग अशोक होता है उसमें तो कतई नहीं बनाती. तो वो एक तरह का निकम्मा पेड़ है. यहां के सब पेड़ काम के BHQ. और ये बहुत बड़ी बात है, इसके पीछे कुछ सोच गई होगी. मेरा मानना ये है कि यहाँ के पेड़ों के पीछे मालवीय जी की सोच रही होगी, और वहाँ के सोच के पीछे किसी अमेरिका या इंग्लैंड से पढ़े हुए आदमी की सोच रही होगी. उसने सोचा होगा कि पेड़ों पे चिड़िया बैठेगी, वो नीचे बीट करेगी, फल होंगे तो बच्चे आएंगे, चिड़िया आएगी और गंदा करेगी. तो ऐसे पेड़ लगाओ जिससे पूरा वातावरण साफ सुथरा रहे. उनके हिसाब से साफ सुथरे का मतलब कुछ और होगा. यहाँ पे मालवीय जी ने सोचा होगा कि ऐसे पेड़ लगाओ जहाँ चिड़िया आए, कबूतर आए, तोता आए, मैना आए, तो जरा वातावरण में खुशहाली आए, और अगर फल होंगे तो कोई ना कोई खाएगा. तो ये फंडामेंटल बात है, इस पर आप विचार करें. मैं यहीं पर इसको छोड़ता हूँ. और आपके हॉस्टल की डिजाइन और आपके इस पूरे परिसर के बीचों बीच एक मंदिर, वैसा मंदिर मैंने कहीं नहीं देखा. जो लड़का मुझे 10 साल पहले वहां ले गया था, तो उसने मुझे मंदिर दिखाया, मुझे बहुत खूबसूरत लगा. मैं बोला तुम लोग कभी आते हो ना, तो आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं. उस लड़के की बात बताता हूँ, वो PhD का स्टूडेंट था.
तो वो बोला, मुझे अभी भी याद है, वो बोला सर आते थे। हम बोले कब आते थे? बोले एग्जाम के टाइम में कभी कभी आ जाते थे, बहुत सारे। छोटी छोटी जगह बनी है, यहाँ अच्छी धूप आती है, आप बैठ सकते हैं जाड़े के दिनों में और वहाँ पढ़ भी लेते हैं। और किसी आते हो? बोला जब मन खराब होता है तभी भी आ जाते हैं। और फिर मुझे अपने कॉलेज के दिनों की याद आई, आईआईटी के दिनों की याद आई कि जब हमारा मन खराब होता था, और मन सबका खराब होता है, उदासी आती है बीच बीच में, तो हमें समझ में नहीं आता था कि कहाँ जाए, क्योंकि चाय की दुकान पे जा सकते थे और वहाँ और 20 लोग मिल जाते थे। तो कभी कभी मन करता है कि अकेले बैठे, शांति से बैठे। तो बोला कि हाँ आ जाते हैं। मुझे ये बहुत बड़ी बात लगी कि शायद इसके पीछे भी मालवीय जी की कुछ सोच रही होगी। तो कहना ये चाहता हूँ कि आपको इस बात पे फख्र हो या ना हो कि हम आईआईटी में पहुँच गए, पर इस बात पे फख्र जरूर होना चाहिए कि हम बीएचयू में पहुँच गए। चार साल तो रहना ही है, तो इस चार साल में अपनी आंखों को खोल के इस स्थान को देखना। इधर बहुत सारे आपको छोटे छोटे मंदिर दिखाई देंगे, कम से कम 10 साल पहले तो थे, बहुत छोटे छोटे, पता भी नहीं चलता कि मंदिर थे। तो मैंने उस टाइम उस शाम को मैं जिस गेस्ट हाउस में रुका था, वो अभी तो दूसरे वाले में रुका हूँ, उस टाइम किसी और में रुका था, तो वहां शाम के वक्त, रात के वक्त मुझे कुछ गाने बजाने की आवाज सुनाई, बहुत सुंदर। पता किया तो पता चला कुछ गांव वाले आके मंदिर के पास बैठ के अपना भजन गा रहे हैं या कुछ कर रहे हैं, अच्छे सुंदर गाने। ये जो आजकल के मंदिरों में भांडा गाने बजते हैं उस तरह के, बहुत अच्छे, बहुत सुरीले और बहुत मस्ती। तो मैंने बोला ये कैसे गांव वाले कैसे आ रहे हैं? तो ये पता चला कि जब मालवीय जी ने ये जगह ली राजा बनारस से, तो यहाँ पे गांव बसे हुए थे। तो मालवीय जी ने गांव वालों से कहा, उनको दूसरी जगह दी गई, और गांव वालों से कहा कि आप अपने मंदिर को रहने दीजिए यहाँ पे, और जब आपको उस मंदिर का कुछ यहाँ पे कुछ कार्यक्रम करना हो मंदिर के आसपास, कोई त्यौहार हो, कोई और बात हो, तो आप यहीं आके कर दिया। ये भी बहुत बड़ी बात, ये सब शिक्षा का अंग है ऐसा मैं मानता हूँ। तो आप चार साल रहेंगे, जरा अपने बीएचयू को बढ़िया ढंग से देखिए, और उसको दूसरी जगह को भी देखिए, और देखिए कि इसके आर्किटेक्चर में ही नहीं, इसकी डिजाइन में क्या बात है ऐसी जो इसको दूसरों से अलग करती है और इसमें एक रस भरती है, एक रंग भरती है। खैर ये मैं बात बोलने नहीं आया था। तो मैं, राजीव भाई ने जब कहा कि आप आइए, और उन्होंने बताया कि आपका इंडक्शन प्रोग्राम है 21 दिन का, तो मुझे लगा हम तो जब गए थे तो हमारे तो कोई इंडक्शन प्रोग्राम नहीं हुआ था, और मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि मैं बीच बीच में इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स, आईआईटी, ट्रिपल आईआईटी और भी जगह मेरा जाने का काम पड़ता है, आप जैसे उम्र के लड़के लड़कियों से मिलने का मौका लगता है, और मैं खुद भी उस स्टेज से गुजरा हूँ। मैंने देखा कि ये जो शुरू के शुरू का समय होता है वो बहुत एक तरह से कठिन समय होता है, एडजस्टमेंट का समय होता है, घर में रहे या कहीं और रहे, एक यकायक एक ऐसी जगह आ गए जहाँ इतनी बड़ी 30,000 स्टूडेंट हैं, आईआईटी में भी 5,000 स्टूडेंट हैं, और बीएचयू में मिला लेते 30-35,000 स्टूडेंट हैं, इतनी बड़ी कम्युनिटी के बीच में अचानक आ जाना, तरह तरह के भांति भांति के लोग, और खुद को अपने पाँव पे खड़े करने की एक शुरुआत, एक्साइटमेंट भी है पर कहीं मन में दुख छुप भी है। और इसमें अगर शुरू के दिन से पढ़ाई शुरू हो जाती है तो एक अलग तरह का टेंशन शुरू हो जाता है, आप लोग 21 दिन उस तरह से मुक्त हैं, और ये समय है अपने को ठीक से एडजस्ट कर लेने का। तो मुझे लगा कि ये बहुत अच्छी शुरुआत है, बहुत अच्छी बात है, इसमें आपको 21 दिन में एक तरह से अभ्यस्त हो जाएंगे इस जगह के साथ, यहाँ के लोगों के साथ, अपने गुरुओं के साथ, अपने बंधुओं के साथ, और ये मौका बहुत
हम लोगों को तो नहीं मिला। हाँ, हम लोगों के जमाने में और आपके जमाने में एक फर्क जरूर है। मैं जब IIT में गया था तो हमारी कोई कोचिंग क्लास नहीं थी, उस टाइम इसकी परंपरा नहीं थी, तो हमारा वो जो टेंशन होता है कोचिंग क्लास वाला, वो हम उससे मुक्त थे। आप उसमें से गुजर के आए ज्यादातर, और उसने आपको, प्रोफेसर साहब अभी बोल ही रहे थे, उसने आपको काफी एक मोल्ड में ढालने का, आपकी सहजता को नष्ट करने का, आपकी उन्मुक्तता को नष्ट करने का काम किया है, और इससे अब आपको मुक्त होना है, क्योंकि ये बहुत जरूरी है। मैं यही बात आपसे आज करने का प्रयास करूंगा। मेरा जो पिछले 31 साल का अनुभव है, जब से मैंने अपना काम यानी बिजनेस छोड़ा और एक दूसरी तरह की जिंदगी जीने का प्रयास किया, इन 25-30 साल का अनुभव मैं आपके साथ, जो मुझे पता चला उसको मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। शिक्षा के क्षेत्र में मैं काम करता हूँ, जैसा अभी राजीव भाई ने भी बताया, उससे पहले प्रोफेसर साहब ने भी बताया, और मैं ये 25-30 साल में मैंने जो शिक्षा दी होगी उससे ज्यादा मुझे मिल गई। मैं आपको ये बहुत ईमानदारी से बोल रहा हूँ। मैं ये मानता था उस टाइम कि मैं शिक्षित हूँ, मैं पढ़ा लिखा हूँ, मैं अंग्रेजी बोल सकता हूँ, मैं हिंदी बोल सकता हूँ, मैं IIT का हूँ, मेरे को कुछ काम करने का भी एक्सपीरियंस है, तो मैं अपने को एक पढ़ा लिखा आदमी मानता था। एक साल पहाड़ के गांव में काम करने के बाद, और बहुत छोटे छोटे गांव, बहुत रिमोट गांव, यहाँ गाड़ी भी नहीं जाती, सड़क भी नहीं है, उन गांव की मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन गांव अच्छे थे, सड़क नहीं है, गाड़ी नहीं जाती, लेकिन गांव अच्छे थे। आज उतने अच्छे नहीं रहे, उस पर कभी और बात करेंगे कि ये क्या हुआ है, लेकिन अच्छे गाँव, खुशहाल थे, अच्छे मकान थे, खाने पीने को था, पानी स्वच्छ हुआ करता था, हवा स्वच्छ थी, हाँ अमीरी नहीं थी पर ठाट था। तो उन गांव में मुझे एक साल के अंदर ये पता चल गया, और उसकी पूरी की पूरी जो क्रेडिट है वो मैं गांव की महिलाओं को दूंगा, वहां की बड़ी बूढ़ी गांव की महिलाओं को, कि ये क्या करते हो तुम लोग, बच्चों को होना सिखाओ भाई, ध्यान देना ये बात को, बच्चों को होना सिखाओ, दिखना दिखाना क्यों सिखाते हो, होना सिखाओ, teach them how to be, not how to appear, not how to look। और उन्होंने कहा तुम्हारे स्कूल, सारे स्कूलों में यही होता है, होना तो भूल जाता है बच्चा और दिखने दिखाने में लग जाता है। तो ये बहुत छोटी छोटी बातें थी, हमको तुरंत समझ में भी नहीं आया। अभी जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, मुझे समझने में बहुत टाइम लगा, क्योंकि अपने पुराने पूर्वाग्रह थे, पर धीरे धीरे समझ में आया, और जब समझ में आया तो हमारी दुनिया बिल्कुल बिखर गई। हमें समझ में नहीं आया कि हम करें क्या। मैं उसकी गहराई में नहीं अभी जा रहा, क्योंकि वो दूसरा विषय है, पर मैं उससे बात को कनेक्ट करूँगा। ये जो हो रहा है, ये क्या हो रहा है, वो क्यों ऐसे महिला बोल रही है, ये आप अपनी जिंदगी से भी जोड़ के देखना। मुझे ये नहीं पता आप में से कौन कौन कहाँ से आया है, कौन गांव से आया है, कौन शहर से आया है, लेकिन मैं पूरे आत्मविश्वास के साथ ये कह सकता हूँ कि जो बात मैं कहने वाला हूँ वो हम सबकी है, मेरी भी है, आपकी भी है। और वो बात ये है कि हिंदुस्तान का पढ़ा लिखा समाज, भारत का पढ़ा लिखा समाज, गांव का हो, कस्बे का हो, शहर का हो या महानगर का हो, दिल्ली में बैठा हो, IIT का हो, JNU का हो, कहीं का भी हो, और कितनी भी बड़ी औहदे में बैठा हो, 99% लोगों के लिए बात मुझे लगती है सही है, वो ये है कि हम आत्मसंकोची लोग हैं, वी आर सेल्फ कॉन्शियस पीपल,
हम बहुत सेल्फ कॉन्शियस, बहुत आत्मसंकोची, इसको और खोलता हूं। मेरा मतलब यह है कि हम हर समय एक अंदर में कुछ चलते रहता है कि दूसरा मुझे क्या मान रहा है, दूसरा मुझे कैसा देख रहा है, दूसरा मुझे विद्वान मान रहा है कि नहीं मान रहा है, दूसरा मुझे स्मार्ट मान रहा है कि नहीं मान रहा है, दूसरा मुझे होशियार मान रहा है कि नहीं मान रहा है, दूसरा मुझे ईमानदार मान रहा है कि नहीं मान रहा है। वो हमेशा इस बात की चिंता में रहते हैं कि दूसरा मुझे कैसे देख रहा है। इसमें कोई खराब बात आपको नहीं लगेगी शायद, लेकिन इसके साथ एक और, खुद को नहीं देख रहा। तो मैं क्या हूं इस पे नजर हमारी हट गई है, मैं कैसा दिखता हूं इस पे हमारी नजर केंद्रित हो गई है, इसी को मैं आत्म संकोच और सेल्फ कॉन्शियस होना कहता हूं। इसका इतिहास की थोड़ी सी झलक देता हूं, इस पे भी ज्यादा विस्तार नहीं करेंगे, समय उतना नहीं है। आपको बताएं, हम लोग 200-250 साल गुलाम रहे, मतलब अंग्रेजों के साथ गुलाम रहे, और शुरू शुरू में अंग्रेजों की राजधानी कलकत्ता हुआ करती, बाद में दिल्ली ट्रांसफर हुई 1911 में। तो जो कलकत्ते में राजधानी थी उस समय एक हमारे गवर्नर जनरल हुए, वाइसरॉय जो थे, गवर्नर जनरल और वाइसरॉय, गवर्नर जनरल पहले ये जो हिंदुस्तान का पूरा चलाता था, हिंदुस्तान को सबसे मुखिया होता था अंग्रेजों का, उसको गवर्नर जनरल कहते थे। और 1858 के बाद जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बनी, उसके पहले ब्रिटिश इंडिया कंपनी का, ईस्ट इंडिया कंपनी का राज था, तो ईस्ट इंडिया कंपनी के जमाने में गवर्नर जनरल बोला जाता था। और जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बनाई गई, अंग्रेजों ने ही बनाई, तो उसका नाम हो गया वाइसरॉय। तो जो एक गवर्नर जनरल थे विलियम पेंटिक, 1812-13 से उनका कार्यकाल शुरू होता है। तो बेंटिक के जमाने में एक सिपाही विद्रोह हुआ, हमारे हिंदुस्तानी भारतीय सिपाहियों ने बैरकपुर के कैंटोनमेंट में, जो कलकत्ते के पास है, वहां एक विद्रोह किया और अंग्रेज बहुत घबरा गए। जैसा 1857 में हुआ, कुछ कुछ उस तरह की शुरुआत हुई थी बैरकपुर, अंग्रेज बहुत घबरा गए, लेकिन उन्होंने किसी तरह से उसको काबू में ले लिया। पर हिले हुए थे, उनको पता नहीं चल रहा था कि क्या हम टिक पाएंगे इस देश में या नहीं। 3 साल के बाद, 1815 के 3 साल बाद, यानी 1818 में विलियम बेंटिक एक चिट्ठी लिखता है सेक्रेटरी ऑफ स्टेट अपने लंदन में, जो ब्रिटिश साम्राज्य के फॉरेन मिनिस्टर कह लीजिए, उनको एक चिट्ठी लिखता है कि नाउ देर इज नथिंग टू वरी बिकॉज द एजुकेटेड इंडियन has started leaving his ways and has started imitating us. बहुत important statement है। वो ये कह रहे हैं कि जो पढ़े लिखे भारतीय हैं, अब घबराओ मत, जो पढ़े लिखे भारतीय हैं वो अपने तौर तरीके छोड़ रहे हैं और हमारे जैसी नकल कर रहे हैं, हमारे जैसा बनने के लिए नकल करने लगे। तो काम हो गया, क्योंकि जब किसी की कोई नकल करने लगता है तो जिस जो नकल करता है वो पीछे ही रहने वाला है, विद्रोह नहीं करेगा, पीछे रहेगा, और जिसकी नकल करेगा वो अगुआ हो जाएगा। ये सीधी सी बात है, इसमें कोई पेचीदगी नहीं। तो ऐसा विलियम बेंटिक का लिखित एक ऑब्जर्वेशन है जो उसने इंग्लैंड में लिखा, यह आप पढ़ सकते हैं। तो ये कोई वैसी बात नहीं है कि कोई हिडन डॉक्यूमेंट है, इट्स ऑल पब्लिक डॉक्यूमेंट नाउ। तो ये जो नकल करने की हमारे यहां प्रवृत्ति आ गई, एक नकल तो होती है कि मैं आपकी कॉपी से नकल करूं, ध्यान मैं उस नकल की बात नहीं कर रहा। ये नकल कोई कहता नहीं है, कोई कुछ नहीं है, पर नकल होने लगती है।
इसकी केमिस्ट्री समझने की जरूरत है, ये होता क्या है, इसकी प्रक्रिया क्या है, और हमको अपने के अंदर झांक कर देखने की बात है कि क्या हमारे देश और मैं ऐसा ही नहीं चल रहा है। इसकी प्रक्रिया मुझे महात्मा गांधी से समझ में आई। मैंने गांधी जी को थोड़ा बहुत पढ़ा है, तो उनकी शुरू के लेखों में जब वो भारत आए हैं 1915 में, 1916 से लेके 1924-25 के जो उनके पत्राचार हैं, भाषण हैं, उससे मुझे ये बात पकड़ में आई। पकड़ में क्या आई कि ये जो स्कूल नाम की, कॉलेज नाम की संस्था अंग्रेजों ने बनाई, उसके पहले हमारे स्कूल बिल्कुल अलग तरह के थे। ये मत समझिएगा कि उसके पहले स्कूल नहीं थे, बहुत बड़ी तादाद में स्कूल थे, उनको हम स्कूल नहीं कहते हो, लेकिन वहां बच्चे जाते थे, लड़कियां जाती थी, लड़के जाते थे, हर एक जाति के बच्चे जाते थे, उसका भी डेटा उपलब्ध है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ब्राह्मण जाते हो, बिल्कुल नहीं, हर जाति के जाते थे, उसका बिल्कुल बाकायदा डेटा उपलब्ध है। हमको पढ़ाया नहीं जाता, वो अलग बात है। तो अंग्रेजों ने जो स्कूल और कॉलेज खोले, उसमें और घर के बीच, आम आदमी के घर और स्कूल के बीच में बहुत बड़ा फासला है। घर में आप एक भाषा बोलते थे और स्कूल में दूसरी भाषा में बोलना पड़ता था। घर में आप एक तरह के कपड़े पहनते थे, स्कूल में दूसरी तरह का कपड़ा पहनना लाजमी हो गया, रूल से आपको पैंट शर्ट ही पहननी पड़ेगी। स्कूल में हाफ पैंट हो या फुल पैंट हो, लेकिन पैंट पहननी पड़ेगी और ऊपर में कमीज पहननी पड़ेगी। घर में भले ही वो बच्चा धोती पहनता हो, लुंगी पहनता हो, कुछ और पहनता हो, लेकिन पैंट कमीज तो नहीं पहनते थे 100 साल 200 साल पहले यहाँ के बच्चे। तो वहां पे स्कूल की पोशाक अलग, घर की पोशाक अलग, स्कूल की भाषा अलग, घर की भाषा अलग, स्कूल में उठना बैठना अलग, आपको टेबल बेंच किसी चीज पे बैठना पड़ रहा है, और घर में आप जमीन पे बैठते हैं, दरी पे बैठते हैं, कैसे भी बैठते हैं, दूसरी ढंग से बैठते हैं। तो यानी जितने भी लाइफस्टाइल के मामले होते हैं, जिसको संस्कृति के मामले भी कह सकते हैं, वो सबके सब घर में अलग और स्कूल में अलग। इसका मनोवैज्ञानिक असर ये हुआ कि बच्चा ये मानने लगा, मैं स्कूल जाता हूं कुछ समझने के लिए, कुछ सीखने के लिए। जिस जगह मैं सीखने और समझने के लिए जा रहा हूं, वहां की सांस्कृतिक प्रतीक अलग है और मेरे घर के सांस्कृतिक प्रतीक अलग है, हमारा घर का तौर तरीका अलग है, हमारी भाषा अलग है, और स्कूल के तौर तरीके अलग है, भाषा अलग है। तो स्कूल, क्योंकि मैं वहां सीखने जा रहा हूं, इसलिए जा रहा हूं कि वो घर में नहीं सीख सकता, तो स्कूल जिन मूल्यों का प्रतिनिधित्व करता है वो सुपीरियर है, और घर के जो मूल्य है वो इंफीरियर है। ये उसके मन में कोई को कहने की जरूरत नहीं हुई, अपने आप कई चीजें होती हैं, उसके साथ अपने आप हुआ, और इसलिए वो इस हीन भावना से ग्रसित हुआ भारत का समाज। एक इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स से हम इंफ्यूज हो गए, और जो इंफीरियोरिटी से इंफ्यूज होता है उसके लिए बहुत आसान रास्ता यह होता है कि वो इमिटेटर बने, नकलची बने, क्योंकि उसको सुपीरियर बनना है, और सुपीरियर जिसको मान रखा है उसकी नकल होने लगती है, उस भाषा, उस वेशभूषा, वो तौर तरीके, वो सोच, वो सब उसकी नकल होने लगती है। नकल और ओरिजिनलिटी में फर्क है। ओरिजिनलिटी है कि निर्णय आपका है, सोचा समझा हुआ, आप ग्राउंडेड हैं, आपने अपनी जड़ों से रिश्ता नहीं तोड़ा है, वो जड़ों पे जड़ें आपकी हैं, और फिर आप कुछ समझ रहे हैं और कुछ नया हो रहा है, कुछ नया हो रहा है, कुछ परिवर्तन हो रहा है। दूसरा है जिसमें आपकी जड़ें आपने काट दी और आप बिन पहली के लोटे बन गए, और जिधर आपको हवा चली आपको लगा यहां विकास हो रहा है या यहां पे कुछ प्रगति हो रही है, या ये सुपीरियर है या वो सुपीरियर है, कभी इंग्लैंड सुपीरियर और कभी अमेरिका सुपीरियर, आप उसकी नकल करते हैं। इस पे मैं कह रहा हूं इसलिए मानने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, आप कृपया करके इस बात पे सिर्फ ध्यान दीजिए, कॉन्टेम्पलेट कीजिए और ऑब्जर्व कीजिए
और आप पाएंगे आज भी ज्यादा नहीं बदला, हम थोड़ा ज्यादा सोफिस्टिकेटेड हो गए हैं बस नकल करने। मैं मसूरी में रहता हूं, मसूरी के पास, और हमने काफी रिसर्च करनी थी एजुकेशन के मामले में, और मैंने एक रिसर्च स्टडी की थी जिसमें कि गांव के लोगों से पूछा, शहर के लोगों से पूछा कि भाई आप अपने बच्चे को स्कूल भेजना चाहते हैं, तो प्राय सभी ने कहा हाँ। लेकिन कुछ देर के बाद अगर ये प्रश्न दूसरी तरह का था होता और किया हमने कि क्या आप ये बच्चा जो आपका स्कूल जा रहा है उससे खुश हैं, अधिकतर अभिभावकों ने कहा नहीं था, बर्बाद हो गया, बिगड़ गया वगैरह। इस बात पे हमने काफी रिसर्च की कि क्वेश्चन का भी एक मूल्य होता है, आप कैसा क्वेश्चन करते हैं आंसर उसके मुताबिक मिलता है, न्यूट्रल नहीं होता आंसर। सोशल साइंस में जो रिसर्च होती है, हमारे यहां मौलिक रिसर्च बहुत कम हो रही है, क्योंकि हम ये मान लेते हैं हमारा क्वेश्चन न्यूट्रल है, न्यूट्रल नहीं होता, उसमें भी वैल्यू एम्बेडेड है, और जैसा आप क्वेश्चन करेंगे उसी प्रकार का उत्तर मिलता है, कम से कम पढ़े लिखे समाज में तो ऐसा ही है। तो हम लोगों ने जो रिसर्च की, तो हमने हमारे स्कूल मतलब जो भारतीय स्कूल है उनके बच्चों से भी पूछे प्रश्न, गांव के स्कूलों से, देहरादून के स्कूलों से, मसूरी के स्कूलों से, अंग्रेजी स्कूलों से, हिंदी स्कूलों से, और हमने हमारे मसूरी में एक अमेरिकन स्कूल है जहां बहुत विदेशी आते हैं, अमेरिकन भी हैं, कोरिया के लोग भी हैं, जापानी भी हैं, इंग्लैंड के लोग भी हैं, मतलब काफी 10-15-20 देशों से वहां पे बच्चे हैं। तो हमने वो अमेरिकन बच्चों से भी इंटरव्यू किया, और हमने एक बहुत महीन चीज नोट की कि हमारा बच्चा चाहे वो दून स्कूल का ही क्यों ना हो, जो अपने को फन्ने खान समझता है, क्योंकि वहां बड़े बड़े फन्ने खान गए हैं, तो दून स्कूल का ही बच्चा क्यों ना हो, बट वो भी सेल्फ कॉन्शियस है, सीधा जवाब नहीं देता, या तो शो ऑफ करता है, जितना है उससे ज्यादा दिखाता है, या छेपू है, जेब जाता है। हमने अमरीकी बच्चों से देखा वो होशियार नहीं है इनसे ज्यादा, होशियारी में कोई फर्क नहीं है, लेकिन वो सीधा सीधा जवाब देते हैं। अगर आपने प्रश्न पूछा उसका जवाब उनके पास नहीं है तो उनको ये बोलने में उनको झेप नहीं है कि मैं नहीं जानता, आप बताइए। हमारा बच्चा या तो कुछ स्मार्ट जवाब देता है या चुप हो जाता है, सीधा जवाब देता है। ये रोग मैंने बहुत जगह देखा, तो ये एक तरफ झेप, दूसरी तरफ स्मार्टनेस, जो विट या कुछ ऐसा जवाब देना कि दूसरे को थोड़ा नीचा कर दे, सीधी सीधी बात नहीं हो पाती। इस रोग से ये लक्षण बता रहा हूं आपको, अलग अलग आप देखेंगे तो आपको भी दिखेगा कि हम लोग सहज नहीं रहे, जैसे हैं वैसे नहीं, जो वो जो महिला कह रही है इनको होना सिखाओ, वो यही कह रही है सहज होना सिखाओ, जैसे है वैसे, अंदर जैसा वो बाहर, जैसा अंदर वैसा बाहर, कम से कम 90%, चलो 10% नहीं रह सकते, नहीं रह सकते, लेकिन 90% तो अभी तो उल्टा चल रहा है, 10% कभी होता है कि हम जैसे हैं वैसे रहते हैं, 90% हम नाटक करते हैं या झेल जाते हैं। इसमें क्या निकलता है ऐसी स्थिति में, ये पूरे देश की हालत है, इस स्थिति में निकलता क्या है, इसमें मौलिकता का ह्रास होता है, सृजना क्रिएटिविटी का ह्रास होता है, ओरिजिनलिटी का ह्रास होता है, और हम अपने ढंग से अपनी चीजों को नहीं देख पाते, हम दूसरे की चीजों को ज्यादा से ज्यादा थोड़ा इधर ट्वीट करेंगे, थोड़ा उधर ट्वीट करेंगे, और कहीं ना कहीं उसका जुगाड़ बैठाएंगे अपने समाज में, ये होने लगता है। तो इस पे मैं इसलिए कह रहा हूं, अभी आपकी स्थिति, मेरी स्थिति
और आपकी मेरे से थोड़ी ज्यादा, उस दौर से आप गुजर रहे हैं जहां आपको लगेगा मुझे ऐसा दिखना है, ये मेरे बारे में ऐसा सोचा, मुझे इसके सामने में ये नाटक करना है। आप नाटक शब्द नहीं इस्तेमाल करें, मुझे ऐसा दिखना चाहिए, मेरे प्रोफेसर मुझे ऐसा समझे, मेरा दोस्त मुझे ऐसा समझे, फला मुझे ऐसा समझे, इस तरह की एक मान्यता अंदर रहती है और वो हमें संचालित करती है, हम सहज नहीं हो पाते। इसको कैसे दूर किया जाए? इसको दूर किए बिना सचमुच का आत्मविश्वास नहीं आता। मैं इस पे थोड़ी सी बात आपसे करना चाहता हूं, ये जो आत्मविश्वास की बात आ गई, ये आत्मविश्वास को हमको दो तरह से देखना पड़ेगा, एक है सापेक्ष आत्मविश्वास और एक है निरपेक्ष आत्मविश्वास। सापेक्ष आत्मविश्वास ये है रिलेटिव टू, इन कंपैरिजन टू, दूसरे की तुलना में मैं उससे ज्यादा अच्छी अंग्रेजी बोलता हूं तो मेरा आत्मविश्वास थोड़ा बढ़ जाता है, मैं उससे घटिया अंग्रेजी बोलता हूं तो मेरा आत्मविश्वास डावाडोल हो जाता है, मेरे नंबर उससे ज्यादा अच्छे आए तो मेरा आत्मविश्वास थोड़ा बढ़ जाता है, थोड़े से कम आ गए, अभी आप कॉम्पिटिशन से होके आए आपको बहुत अच्छी तरह पता है, और मैं ऐसे अनेकों लड़के लड़कियों को जानता हूं जो बेचारे इतने से IIT में नहीं घुस पाए और जिंदगी भर एक घाव लेके चलते हैं कि IIT में नहीं घुस पाए, अच्छे खासी लड़के, अच्छी खासी लड़की। तो ये कितना बड़ा हम साइकोलॉजिकल डैमेज हमारे साथ हो रहा है इसको हमको समझना पड़ेगा। और मैं ये नहीं मानता कि जो बच्चे IIT में आ जाते हैं उनके घाव नहीं होता, उनके भी होता है, क्योंकि 100 में नहीं आए, टॉप 200-300 में नहीं आए, कहीं मेरा रैंक लो रह गया। तो ये जो घाव होते हैं ये तुलना की वजह से, कॉन्फिडेंस तुलना की वजह से कि उसका मेरे से नंबर कितना है, मेरा उससे नंबर कैसा है, ये कंपेयर किया, उसकी वो कंपैरिजन हमको आत्मविश्वास देता है या आत्मविश्वास को घटा देता है। इसको कहा सापेक्ष आत्मविश्वास। पर इसके असल आत्मविश्वास क्या है, उसको नाम दिया निरपेक्ष आत्मविश्वास, एब्सोल्यूट, जिसका कंपैरिजन से कोई मतलब नहीं, मैं अपने आप में यूनिक हूं, मैं बहुत चीजों में दूसरे जैसा हूं, मेरे भी नाक है, मेरे भी बाल है, मेरे भी कान है, मुझे मेरे भी बुद्धि है वगैरह वगैरह, आप में भी है, हम एक हैं, लेकिन मेरी नाक दुनिया की यूनिक नाक है, आपकी नाक दुनिया की यूनिक नाक है, हर पत्ती यूनिक है, तो हम एक होते हुए भी यूनिक है। तो ये दोनों को एग्जिस्ट करते हैं, ये दोनों प्रिंसिपल्स, सेमनेस और सिमिलैरिटी का प्रिंसिपल और यूनिकनेस का प्रिंसिपल, ये को एग्जिस्ट करते हैं। आज की पढ़ाई जो हो रही है वो एक ऐसा भास देती है, मैं पढ़ाई एक जनरल टर्म में यूज कर रहा हूं, वो ऐसा भास देती है कि या तो आप यूनिक होंगे या आप सेम होंगे, दोनों साथ साथ हैं, और उसका मैं उसकी जड़ पाता हूं जिस तरह हमको भाषा सिखाई जाती है। हमको भाषा कैसे सिखाई जाती है, कम से कम मैं जब स्कूल में था तो हमारे यहां ऑपोजिट सिखाई जाती, ऑपोजिट आपको सिखाए मैं सिखाए गए, ऑपोजिट क्या होता है, बच्चे को क्लास 3-4 के बच्चे को सिखाते हैं दिन का उल्टा रात, काले का उल्टा सफेद या गोरा, ठीक है ये सब तो चलता है, चलिए फिर कहां जाते हैं, लड़के का उल्टा लड़की, मां का उल्टा बाप, जाता है कि नहीं जाता है? इसकी बहुत लंबी लिस्ट मैं खींच सकता हूं, इसमें ये करके 100 में 100 पाया हूं, क्योंकि वो पता था कि कुछ गड़बड़ तो है, लेकिन करो नहीं तो 100 नंबर नहीं मिले। तो ये पूरा का पूरा हमारी पढ़ाई पोलराइज, वो दिमाग को भी पोलराइज बनाती है। मैं अगर आपके सामने भारत की कोई पढ़ाई कर रहा हूं
तो सुनने वाले में से 50 लोग ये सुनते हैं कि मैं पश्चिम की बुराई कर रहा हूं, मैं नहीं करता हूं, लेकिन पता नहीं कैसे सुन लेते हैं। भारत का उल्टा पश्चिम, पढ़ाई का उल्टा बुराई, तो मैं जो बोल रहा हूं उससे ज्यादा सुन लेते हैं। ये आपके साथ भी होता होगा, क्योंकि हमने ये मान लिया कि दो ही रंग है भैया, काला और सफेद, ये लाल पीला हरा क्या होते हैं, पलटा हूं। तो हमने हमारा पूरा दिमाग वो पूरी तरह पोलराइज है, ध्रुवी है, हम वैसे ही सुनते हैं और वैसे ही आर्गुमेंट हमारे होते हैं। तो मैं फिर अपनी बात से आ जाता हूं कि आप यूनिक भी हैं और आप सिमिलर भी हैं, दोनों हैं। अब जो यूनिकनेस है उसको मुझे पूरी तरह से एक्सेप्ट करना ही है, क्योंकि वो मेरी जिम्मेदारी है। आई एम यूनिक, हम मैं किसी और की तरह उन एस्पेक्ट्स में नहीं हो सकता, हो ही नहीं सकता, ये कुदरत के नियम के खिलाफ। तो मेरी सिमिलैरिटी भी मेरी है, पर मेरी यूनिकनेस तो पूरी तरह मेरी है और उसको मुझे कंप्लीटली ओन करना है, उसकी जिम्मेदारी लेनी है, उससे प्रेम भी करना है, यानी खुद से प्रेम। लोग आपको बहुत सिखाएंगे कि दुनिया से प्यार करो, बहुत सिखाएंगे कि दुनिया का सम्मान करो, दूसरे को रिस्पेक्ट दो, बड़े को रिस्पेक्ट दो, दूसरे पे विश्वास करो, पर मैं ये कहना चाहता हूं बिल्कुल बहुत अच्छी बात है, लेकिन जब तक आप खुद से प्रेम नहीं करना सीखेंगे, खुद को सम्मान करना नहीं सीखेंगे और खुद को विश्वास करना नहीं सीखेंगे, ये पूरा ढोंग होने वाला। ये हो नहीं सकता कि आप अपने अपना सम्मान ना करें और दूसरे का सम्मान कर दे, वो ढोंग होगा। जैसे मैं आपका पांव छू लूं और मन में गालियां दूं, ये सम्मान है क्या? ये तो पांव छूना सम्मान का प्रदर्शन मात्र है, वो सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। सही कब होगा? जब मन में भी सम्मान का भाव हो और प्रदर्शन में भी सम्मान आए, तब वो सही हो। और आज के ज्यादातर ये हो रहा है, इसको आप देखिए जान। तो मैंने ये सीखा और बहुत देरी से सीखा कि मैं जैसा भी हूं और मेरे में बहुत कमजोरियां हैं, मेरे में बहुत सारी चीजें हैं जो अच्छी नहीं होंगी, मैं कभी कभी झूठ भी बोलता हूं, मैं लालच भी कभी कभी करता हूं, वो सब चीजें जो बताई जाती हैं समाज में ये बुरी बातें हैं, वो सब मेरे अंदर हैं। लेकिन सिर्फ वो ही नहीं है, मेरे अंदर बहुत सारी अच्छी बातें भी, मैं सच भी बोलता हूं और ज्यादातर सच बोलता हूं, 99% सच बोलता हूं, शायद 1% झूठ बोल देता हूं। मैं लालची नहीं हूं ज्यादातर समय, कभी कभी लालच आ जाता हूं। तो मैं ये सब अच्छाई और बुराई का पुलिंदा हूं और शायद उन पुलिंदों में अच्छी बातें ज्यादा है। ये सबको लेके मुझे स्वीकारना होगा पहले कि हां ऐसा मैं हूं, दिस इज माय यूनिकनेस, ऐसा मैं हूं, एंड आई बिकॉज आई एम लाइक दैट, इट्स अ गिवन, ऐसा हूं आज के दिन, इस क्षण आई मस्ट एक्सेप्ट इट फुल्ली कंप्लीटली। इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपनी गलतियों को जस्टिफाई कर रहे हैं, एक्सेप्टेंस एंड जस्टिफिकेशन दो अलग अलग चीज है। जैसे एक छोटा बच्चा हो, बदमाशी कर रहा हो, शरारत कर रहा हो, आप उसकी शरारत को कंडोन नहीं कर रहे, वो शरारत अपनी जगह है, पर उस शरारत के साथ उस बच्चे को पूरी तरह आप स्वीकार कर रहे हैं। तो ये दो चीजों में भेद करके, स्वीकारना जस्टिफिकेशन नहीं है, उस पूरी सब कुछ को लेके जो कुछ मैं हूं उस पूरे को स्वीकारना इस क्षण मेरा धर्म है। और जैसे ही मैं इसको स्वीकारता हूं मेरे में एक सकारात्मक परिवर्तन भी होता है। डायनेमिक प्रोसेस है ये, स्टैटिक नहीं है। जैसे ही मैं स्वीकारता हूं वो जो चीजों को मैंने जिस पूरे मैं को मैंने स्वीकारा है,
मेरे में एक परिवर्तन होता है और मैं अगले क्षण कुछ और होता हूँ, और अगले क्षण जो दूसरा कुछ होता हूं मैं x से x1 हो गया, तो अब मुझे x1 को पूरी तरह स्वीकारना है, उसके बाद x2 हुआ उस x2 को पूरी तरह स्वीकारना है, हर क्षण पूरी तरह स्वीकारना है विदाउट जस्टिफिकेशन, जस्टिफिकेशन नहीं, इसको स्वीकारना है मैंने झूठ बोला, दूसरे की बात छोड़ दी, उसने समझा आपकी झूठ या नहीं पकड़ा गए इससे कोई मतलब नहीं है, पर अगर आपने झूठ बोला तो स्वीकारना, मैं इसको कह रहा हूं कि मैं स्वीकारता हूं कि मैंने झूठ बोला, मैं उसका कारण नहीं ढूंढता, क्यों मैं ये नहीं ढूंढने जाता कि इस कारण मैंने झूठ बोला, तब तो वो जस्टिफिकेशन हो गया, मैंने झूठ बोला खत्म, उसको पूरी तरह स्वीकारना, उसको ओन करना, ये बहुत बड़ी बात है, विदाउट जस्टिफिकेशन, विदाउट ब्लेमिंग समवन। तो ये जो है इसी को मैं यूनिकनेस कह रहा हूं, इस परिवर्तनशील जो है उसको मैं यूनिक कह रहा हूं, उसको आप जिस दिन स्वीकारते हैं यानी आप अपनी स्थिति को स्वीकारते हैं, आप अपनी स्थिति को जब स्वीकारते हैं, आप अपनी स्थिति के प्रति जब सचेत रहते हैं, मैं जो हूं उसके प्रति जब मैं सचेत रहता हूं, तो उसका जो प्रदर्शन होगा, उसका जो एक्सप्रेशन होगा, उसका जो मैनिफेस्टेशन होगा, वो स्पॉन्टेनियस होगा। दो बात मैं कर रहा हूं, एक आपकी स्थिति और एक आपकी गति। गति स्थिति है योर बीइंग, द वे यू आर, जो आप हैं, और गति क्या है, जैसा आप दिखते हैं, जैसा आप प्रदर्शित करते हैं, जैसा आप एक्सप्रेस करते हैं, आंखों से करें, कुछ करके करें, कुछ बोल के करें, वो आप जो दूसरों को दिखाई देता है, तो आपकी स्थिति महत्वपूर्ण है, और जब आपका स्थिति के साथ आपकी गति का अलाइनमेंट होता है, यानी गति शुड कम आउट ऑफ इट स्पॉन्टेनियसली, स्वतः स्फूर्त ढंग से, तो आप सहज होते हैं, आप कंफर्टेबल होते हैं, और आप ईमानदार होते हैं, दूसरों के लिए नहीं अपने लिए आप ईमानदार होते हैं। इस ईमानदारी में और इस जिम्मेदारी में, जिम्मेदारी किसकी, जैसा मैं हूं उसको उसकी जिम्मेदारी लेना, इस क्षण जैसा मैं हूं, और ये क्षण दूसरे क्षण बदल जाएगा, मैं फिर से कह रहा हूं, इस बात को ध्यान रखिएगा, ये स्टैटिक नहीं है, हर क्षण मेरी जो स्थिति है उस स्थिति के अनुरूप मैं प्रदर्शित होऊं, उसके बीच में छलावा ना हो। मन में अगर सम्मान नहीं है और आप अगर सम्मान का प्रदर्शन करेंगे तो आप टेंशन में आएंगे, आप अपने प्रति आपका सम्मान घटेगा, अपने प्रति, दूसरे के तो हो गई जो होना है, आप क्योंकि उसको तो आपने धोखा दे ही दिया, आपके मन में सम्मान नहीं, आप पांव छू रहे हैं, वो बोल रहा बहुत खुश हो रहा है, लेकिन आपका अपने प्रति कहीं ना कहीं सम्मान घटेगा कि मैं ये छलावा कर रहा हूं। तो कम जितना ज्यादा अलाइनमेंट होगा, मैं ये नहीं कहता कि 100% होना संभव है, शायद ना हो, लेकिन जितना ज्यादा अलाइनमेंट होगा स्थिति और गति के बीच में, बिटवीन योर बीइंग एंड योर डूइंग, बिटवीन योर बीइंग एंड अपीयरिंग, जितना ज्यादा अलाइनमेंट होगा उतना ज्यादा आप सहज होंगे, और आप फिर उसी को मैं मौलिकता कहता हूं, स्थिति के प्रति पूरी ईमानदारी से उसके साथ उस पर खड़ा होकर जो करना है करें। हमारी अंग्रेजों से लेके आज तक हमारी सारी प्रणालियां सिस्टम ये कर रहा है वो पूरा का पूरा गति के लिए है। आपके मार्क्स देख के आपका मूल्यांकन होता है, इसलिए कोचिंग क्लास वही तो है। फंडा की बात कहां होती है कोचिंग क्लास, आप लोग तो सब गुजर से आए हैं, होती होगी, मैं तो गया नहीं, लेकिन फंडा से किसने को मतलब है, मतलब यह है कि यार एंड रिजल्ट ठीक हो जाए, जवाब सही हो जाए, इसकी कितनों को परवाह कि मेरा फंडा ठीक हो या जवाब कभी कभी गलत भी होगा तो पॉसिबल हुआ मैं चला, पर आत्मविश्वास, सचमुच का आत्मविश्वास मुझे क्या है, जब आपको यह विश्वास होता है अपने ऊपर कि मुझे मालूम है, इसमें कभी कभी गलतियां हो भी जाती हैं,
वो इम्पोर्टेंट है, मुझे मालूम, विश्वास उससे आ रहा है, दूसरे का विश्वास इससे आ रहा है कि कितने लोग उसको शाबाशी दे रहे हैं, कितने उसके अच्छे नंबर आए, इसमें कॉन्फ्लिक्ट नहीं है। आप इसको ऐसा मत समझिए क्योंकि आपकी स्थिति अच्छी है तो नंबर भी अच्छे आएंगे ही, लेकिन नंबर अच्छे आ गए इससे मेरे जैसा आदमी ये कंक्लूड नहीं करने वाला है या आपको जो नौकरी देगा बाद में, या आप कभी कोई धंधा करोगे उसमें, कि आपके कितने नंबर आए उसमें काउंट क्या करेगा, आपको कितना आता है, आप क्या हैं। आदमी भी वो ही चीज देखता है। सर मैं एक छोटी सी बात कहूंगा, 5 मिनट है तब मैं वो बात नहीं कहूंगा, मैं भाषा की बात क्योंकि ये मेरा प्रिय टॉपिक है और मुझे लगता है आप सबके काम की चीज, ये मेरा अजम्पशन है। देखिए हमारी सभी भारतीय भाषा और अंग्रेजी में बुनियादी फर्क, सभी भारतीय भाषा तमिल को लेकर के, क्योंकि तमिल एक भाषा ऐसी है हिंदुस्तान की जो संस्कृत से नहीं आई, उधर से नहीं निकली, बाकी प्राय प्राय सभी भाषाएं और बोलियां भी उनका संस्कृत से कोई ना कोई संबंध था, तो तमिल भी उसका स्ट्रक्चर कैसा है इस पे आपका ध्यान दिलाना चाहता हूं। मान लीजिए मेरा हाथ जल जाता तो मैं हिंदी में कहूंगा मेरा हाथ जल गया, मैं गिर गया, उसके बच्चा हो गया, उसकी शादी हो गई। आप बंगाली में भी इसी तरह की स्ट्रक्चरिंग करेंगे, आप उड़िया में भी ऐसे ही कुछ बोलेंगे, हो गया का सेंस आएगा, तमिल में भी हो गया का सेंस आएगा, मराठी में भी हो गया का सेंस आएगा, कोई भी बोली भाषा हिंदुस्तान की ले लीजिए उसमें यही सेंस आएगा, मेरा हाथ जल गया, बच्चा हो गया, शादी हो गई, बारिश हो गई, गया हो गया, हो होना हो गया, हैपनिंग माई हैपन। अंग्रेजी में अगर मैं यही बात कहूं तो मैं बोलूंगा आई, मैं आई सब यूज करूंगा, हिंदी में बोलूंगा मेरा हाथ जल गया, अंग्रेजी में बोलूंगा मैंने अपना हाथ जलाया, आई बर्न्ड माई हैंड, देखिए आई बर्न्ड माई हैंड, मैंने अपना हाथ जलाया, हिंदी में क्या बोलेंगे मेरा हाथ जल गया, बंगाली में क्या बोलेंगे ऐसे ही बोलेंगे, मराठी में ऐसे ही, गुजराती में ऐसे ही, तेलुगु में ऐसे ही, सभी अंग्रेजी में आई बर्न्ड माई हैंड, शी बर्न्ड माई हैंड, उसने शादी की, उसके बच्चा हो गया, उसने बच्चा दिया, सॉरी। तो ये जो है, अब देखिए इसमें बुनियादी फर्क है, और ये सारी यूरोपीय भाषाओं में, ये जर्मन में है, ये फ्रेंच में है, यही स्ट्रक्चरिंग है, मैं जानता उनका नहीं हूं पर पता किया है, स्ट्रक्चरिंग हमारे यहां की है जैसे कि हो रही है चीजें, उसमें मैंने एक छोटा सा रोल प्ले करता हूं। जैसे मुझे कल परसों यहां से देहरादून जाना, मैंने बहुत अच्छी प्लानिंग की है, टिकट ली है, मुझे टाइमिंग पता है, यहां से कितने बजे निकलना है ये भी पता है, गाड़ी का भी इंतजाम हो जाएगा, सब कुछ मालूम, पर मैं फिर भी 100% नहीं श्योर हूं कि मैं देहरादून पहुंच जाऊं, मौसम खराब हो जाए, प्लेन उड़ान ना भरे, कोई स्ट्राइक हो जाए, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। राजीव भाई बोले नहीं भाई आज तो आप ला ही नहीं सकते, ये काम है तो जीवन मरण का सवाल आपको रुकना पड़े, बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। पर जब मैं देहरादून पहुंच जाता हूं तो छाती ठोकता हूं, देखो मेरी कितनी बढ़िया प्लानिंग, मेरा कितना बड़ा एफर्ट, मैं पहुंच गया देहरादून। जब नहीं पहुंचता हूं और आप में से कोई होशियार बच्चा मुझे बोलता है बच्चों तुम क्यों नहीं पहले प्लानिंग की है, तो मैं बोलूंगा उसकी प्लानिंग नहीं हो सकती। तो हमारे गीता में लिखा गया है कि भाई काम करो और जो परिणाम है उस पर तुम्हारा अधिकार नहीं है, उसमें बहुत कुछ और फैक्टर्स हैं जो रोल प्ले करते हैं, वो सबका एक एक केमिस्ट्री बनती है तो जो चीज होनी है वो होती है। आपके अधिकार में सब कुछ नहीं है, ये हमारी सारी भाषाओं में इसको डाल दिया गया है, इस फिलॉसफी को, ये इम्बेडेड है हमारी भाषाओं में, अंग्रेजी में नहीं है। इसलिए हमारे यहां हमारी दादी नानी बड़े से बड़े दुख को
उसको भी खेल जाती है, गुलती तो होता है, छेदी तो होता है, कोई बात नहीं, ठीक हो जाए। तो हमारा कल्चरल जो है, इससे कोई कल्चरल बात का ना हो, इससे कोई जाति का लेना नहीं, धर्म का लेना देना नहीं, हमारे जो कल्चरल मिल्यू है हिंदुस्तान का वो इस तरह का। और जब हम अंग्रेजी में इस बात को मान लेते हैं कि अंग्रेजी और हिंदी में क्या मानेंगे, भाई वो भी भाषा, ये भी भाषा, वो भी कम्युनिकेशन के लिए, भी कम्युनिकेशन के लिए, इतना आसान है, भाषा कम्युनिकेशन से बड़ी चीज है, एक तो उसमें फिलॉसफी इम्बेडेड होती है। तो आप ये मान लीजिए कि आपके डीएनए में ये फिलॉसफी है होने वाली, और आप जब अंग्रेजी की तरफ इतना विधान आप घूम के विधान करते हैं, और खास करके कॉलेज जाने वाले और आईआईटी वाले बच्चे तो बिल्कुल आप घूम के ये करने लगते हैं कि अब हमको तो बस अंग्रेजी में ही करना है और अपनी भाषा की क्या जरूरत है, बस माँ बाप से उनको नहीं आती होगी तो बात करने के लिए चाहिए, या दादी से नानी से बात करने के लिए चाहिए, बाकी क्या जरूरत है, किताबें सब अंग्रेजी में, काम अंग्रेजी में, सब कुछ अंग्रेजी में। पर आप ये मान लीजिए कि आपका डीएनए होने वाला डीएनए और अंग्रेजी का डीएनए अंग्रेजों का या यूरोपियनों का डीएनए में डूइंग वाला डीएनए, ये दोनों डीएनए का यहाँ टकराव होता है। इस पर कोई ब्रेन रिसर्च वालों को मैंने अभी बात की मानेसर में, उसको बात पसंद आई, मैंने बोला कुछ रिसर्च कीजिए इस पर क्या असर होता है। दूसरी बात ये बताता हूँ, तो उसमें एक कॉन्फ्लिक्ट है, अगर सोच समझ के नहीं करोगे तो कॉन्फ्लिक्ट है, और वो कॉन्फ्लिक्ट अपना काम करेगा आपको बता सकते हैं। उससे भी महत्वपूर्ण बात एक और बताता हूँ कि बहुत सारा पारंपरिक ज्ञान होता है, मैं तथ्यानुष की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं रीति रिवाजों की बात नहीं कर रहा हूँ, पारंपरिक ज्ञान की बात करता हूँ, मौसम के बारे में, खेती के बारे में, बहुत तरह का ज्ञान है जिसमें हम लोगों ने उसमें काफ़ी काम किया, बहुत कुछ इकट्ठा किया है, और भारत के हर क्षेत्र में, हर क्षेत्र में, मतलब उत्तर भारत का तो मैं कह सकता हूँ, दक्षिण का मुझे उतना पता नहीं, पर उत्तर भारत में हिंदी भाषी क्षेत्रों में हमने देखा है कि बहुत, आप में से कोई अगर बिहार यूपी के हैं, मतलब इस तरफ वाली यूपी, पूर्वी यूपी के, तो घाट बडूरी का नाम आपने सुना होगा, घाट बडूरी का, उनकी करीब सैकड़ों ऐसी कहावतें हैं जिसमें पारंपरिक ज्ञान भरा हुआ है। एक पारंपरिक ज्ञान की झलक देता हूँ, और वो मैंने टेस्ट किया है, एकदम सही उठता है। वो पारंपरिक ज्ञान ये बोलता है कि कौवा अगर अपना घोंसला पेड़ के बीच में बनाता है, पेड़ है यहां से पत्तियां शुरू हो रही है यहां तक जा रही है, अगर बीच में घोंसला बनाता है तो उस वर्ष बहुत अच्छी बारिश होगी। ये आपको समझना होगा कि कौवे का, कौवे कब घोंसला बनाता है, कौवे साल भर घोंसला नहीं बनाते, कौवे के अंडे देने का एक खास मौसम होता है, कौन सा उनको मालूम है, बसंत ऋतु, बसंत होली के समय के आसपास, और उस समय वो घोंसला बनाता है। हर जानवर एक खास समय बच्चे देता है और अंडे देता है, ऐसे नहीं आदमी उसी तरह की साल भर होता रहता है, ये बात आप समझ लीजिएगा। हाँ, उनका एकदम खास समय होता है, कुत्ता इसी मौसम में बच्चे देगा, बिल्ली इसी समय बच्चे देगी, कौवा इसी समय अंडे देगा, हाँ मुर्गी का छोड़ दीजिए, मुर्गी देगी। तो कौवा जो अपने अंडे देता है वो उसी मौसम में देता है, बसंत ऋतु में। तो वो जो घोंसला बनाएगा, बसंत ऋतु में बारिश नहीं होती हिंदुस्तान में, बारिश हिंदुस्तान में मानसून जो आता है वो अभी आता है जून जुलाई के महीने, जून के अंत में जुलाई के शुरू में, इस समय कभी आता है जब आषाढ़ का महीना आता है। तो मार्च और होली कब आती है, फरवरी मार्च में, तो होली और इसके बीच में चार महीने का फासला है। कौवा उस समय जहां घोंसला बनाता है उससे हमारा किसान ये पकड़ लेता है कि इस बार अच्छी बारिश होगी या काल में। हम लोगों ने इसको डॉक्यूमेंट किया है और इसमें बहुत दम है इस बात। दूसरी बात एक और आपको पारंपरिक ज्ञान की बताता हूं, एक किसान है महाराष्ट्र में, उन्होंने मुझे बताया और हमने उससे प्रयोग किया, उन्होंने बताया कि शाम के वक्त जब सूर्यास्त होता है, अगर वो आसमान पश्चिम का एकदम लाल हो, मतलब रक्त के ब्लड रेड अगर हो, तो उसको आप नोट कर लीजिए अपनी डायरी, और उसके 9 महीने बाद अकॉर्डिंग टू तिथि माने लूनर कैलेंडर, नॉट सोलर कैलेंडर जो हम अभ्यस्त हो गए,
लूनर कैलेंडर से तिथि के अनुसार, क्योंकि तिथि के महीने थोड़े अलग होते हैं, उसमें विस्तार में मैं नहीं जा रहा हूँ, पर आप देखिएगा तो तिथि के हिसाब से 9 महीने के बाद उस दिन बारिश होके रहेगी उस जगह जहां से आपने सूर्यास्त को देखा है। अगर मैंने बनारस से सूर्यास्त को देखा है और बनारस में उस दिन का सूर्यास्त एकदम लालिम है, रक्तिम है, तो इस दिन के 9 महीने बाद बारिश बनारस में जरूर होगी। इस पर भी हमने प्रयोग करके देखा, इसमें भी बहुत एक्यूरेसी हमको मिली। हम ये नहीं कह रहे इसको ब्लाइंडली आप मानिए, मैं ये कह रहा हूं कि ऐसा बहुत कुछ ज्ञान है और सिर्फ कहा दोहों में ऐसा नहीं है, कहावतों में है, कहानियों में है, ये सब पारंपरिक ज्ञान हमारी कहानियों में, कहावतों में और ये क्या कहते हैं उसको, फ्रेजेस और इडियम दोनों में है। इससे जब हम विमुख हो जाते हैं अंग्रेजी के चक्कर में तो हम बहुत बड़ी संपदा अपनी खो देते हैं। और लास्ट में ये भी सब असहजता से संबंध रखने वाली बातें हैं, क्योंकि अपनी भाषा में जो आदमी ठीक होता है, मैं हिंदी मीडियम स्कूल में गया, मैं अपनी अंग्रेजी हिंदुस्तान के पढ़े लिखे समाज से बेहतर मानता हूँ। अंग्रेजी अच्छी नहीं है मेरी अंग्रेजी, पर हिंदुस्तान की अंग्रेजी अच्छी नहीं है, मानने को तैयार नहीं हम लोग, वो अलग बात है। हमको अंग्रेजी आदिवासी नहीं है, कोई 0.1% लोगों को आती होगी, अमिताभ घोष टाइप के जो किताब विताब लिखते हैं अच्छी वाली, उनको छोड़ दीजिए, कितने हैं वो, हम लोग को अंग्रेजी नहीं आती। मैं दावे के साथ ये कहता हूँ कि हमारा जो अंग्रेजी पढ़ा लिखा समाज है उसकी टोटल वोकैबुलरी 5,000 शब्दों से ज्यादा है, अंग्रेजी और अपनी भाषा दोनों मिला है। वो कम हेयर गो देयर वाला हो गया है, वो इंस्ट्रक्शन ले सकता है, इंस्ट्रक्शन दे सकता है, क्रिएटिवली नहीं सोच सकता क्योंकि उस पर शब्द नहीं है, शब्द ही नहीं है, वो एक्सप्रेस नहीं कर पाता अपने आप। तो आप इस पर भी थोड़ा ध्यान दें, अगर आपकी अपनी भाषा अच्छी है तो उसको और अच्छी करें, कम से कम उससे नफरत ना करें, उसको उसकी उपेक्षा ना करें, अंग्रेजी जरूर पढ़ें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अपनी भाषा को पूरा सम्मान देते हुए और उसकी उसमें क्या फायदे हैं ये आपको बाद में पता चलेगा बोले, पर उसके बहुत बड़े फायदे हैं क्योंकि आपका शब्दों का भंडार, ज्ञान का भंडार बड़ा होता है, तो आप चीज़ों की देखने की और उनको एनालिसिस करने की कुवत रखते हैं। तो मैंने अपना समय शायद कुछ ज़्यादा खींच लिया, आप माफ़ करेंगे, मैं यहाँ अभी बंद करता हूँ। और हम ये बात कर रहे हैं आपसे 95-96 की बात कर रहा हूँ, 95-96 की। जब हमने टेक्स्ट बुक्स देखा तो हमने 6 प्रकार की टेक्स्ट बुक्स देखी, हमने NCERT की टेक्स्ट बुक्स देखी, CBSE की ये आपके अंग्रेजी क्या होता है, ICSE की टेक्स्ट बुक्स देखी, हमने उत्तराखंड बोर्ड तो उस टाइम बना नहीं था, UP बोर्ड की टेक्स्ट बुक्स देखी और तमिलनाडु बोर्ड की भी देखी, हमारे एक दोस्त को तमिल आती थी तो उससे पढ़वाया, शिशु मंदिर और विद्या मंदिर जो RSS के स्कूल चलते हैं उनकी टेक्स्ट बुक्स देखी, और हम लोगों ने ये जानने का प्रयास किया कि इसमें क्या है, और हमको बहुत ही शॉकिंग उसमें से रिजल्ट्स आए। वो रिजल्ट्स ये थे कि जैसे एक उदाहरण से ही आप समझ जाएंगे, और ये सभी में करीब करीब एक ही बात थी, ICSE वाले भी, CBSE वाले भी, शिशु मंदिर वाले भी, इसमें ऊपर ऊपर से अलग था, अंडरलाइन वैल्यू एक ही था। एक चीज़ एक उदाहरण से आप समझ जाएंगे कैसे मनोवैज्ञानिक रूप से वो हमको कुचलते हैं। तो एक हिंदी सिखाने की हिंदी भाषा की किताब थी, ज्ञान भारती भारती, ये UP के स्कूलों में, सरकारी स्कूलों में कक्षा 3 में लगती है। कक्षा 3 में बच्चे की उम्र क्या होती है, 8-9 साल, ठीक है ना। तो वो बच्चा पढ़ रहा है, एक चैप्टर है सरोजनी नायडू पे, और उसमें लिखा है सरोजनी नायडू बहुत होशियार थी, 5 साल की उम्र में अंग्रेजी में सुंदर कविता लिखी। ये कौन पढ़ रहा है, 8 साल का बच्चा, हिंदी में, हिंदी की किताब, हिंदी सीख रहा है, और वो 8 साल का हो गया, 9 साल का हो गया, और ये पढ़ रहा है कि सरोजनी नायडू बहुत होशियार थी, 5 साल की उम्र में अंग्रेजी में सुंदर कविता लिखी। वो बोलेगा मैं तो गया काम से, यही ना होने वाला है अंदर में, यार मैं तो हिंदी अभी तक नहीं जानता ठीक से, और वो अंग्रेजी, ये तो इतनी टॉप चीज है,
उसमें कविता लिखती थी, तो मैं तो गया आईआईटी की तो भूल जाऊं मैं, खाली नहीं। ये हमारे देश में बहुत व्यापक रूप से हो रहा है, आज भी हो रहा है। ये मैं खाली एक उदाहरण दिया हूँ, क्योंकि मैं पचासों आपको उदाहरण दे सकता हूँ, लैंग्वेज की किताबों में, हिस्ट्री की किताबों में, इवन मैथ्स एंड साइंस की किताबों में, आप बोलिए उसमें कैसे, हम दे सकते हैं उससे भी उदाहरण आपको। बेसिकली हम ठीक नहीं है भैया, ना हमारी भाषा ठीक है, ना हमारी बोली ठीक है, ना हमारी पोशाक ठीक है, हम ठीक नहीं। हमको ठीक होने के लिए कुछ स्मार्ट बनो यार, और वो स्मार्ट बनना तो एक ही होता है, पहले अंग्रेजों के पीछे लगे, अब अमरीकनों के पीछे लगो, यही हो रहा है। आप देखिए, तो आपने कहा कि हमने क्या किया, तो हमने क्या किया, पहले तो किताबों को हटा दिया, और हमने बोला भाई भाषा ही तो सिखानी है, हिंदी हो या अंग्रेजी हो, गणित ही तो सिखाना है, भूगोल ही तो सिखाना है, तो हमने स्थानीय परिवेश को प्रमुखता देनी शुरू की। यानी हमारे आसपास के पेड़ पौधे, हमारे आसपास के नदी नाले, हमारे आसपास की खेती, हमारे आसपास के अनाज, हमारे खेती करने के तरीके इत्यादि इत्यादि, हमारे तीज त्योहार, तो उसको हमने ऑब्जेक्ट बनाया। बाद में लगा ठीक है यार, एक्सपीरियंस का भी कुछ मामला होता, और फिर साइंस का भी रिसर्च करके बोल देगा कि हाँ ये ठीक है। तो यार जो हो रहा है, इसी रास्ता काट गई और मैंने लिया शुभ हो गया, इसको अंधविश्वास की संज्ञा दे दो, क्योंकि इसका टेस्ट का कोई तरीका नहीं है मेरे पास अभी। लेकिन कौवा घोंसला बनाता है तो बारिश होती है, इसको टेस्ट किया जा सकता है। रात को दही खाऊंगा तो सर्दी कुछ होती बढ़ती है, ये टेस्ट किया जा सकता है। अदरक का पानी पीने से ये आपके दर्द को कम करता है, ये टेस्ट किया जा सकता है। इसको रिजेक्ट मत करो, इसमें बहुत सालों का अनुभव है, और साइंटिफिक रिसर्च करके उसको स्थापित कर देना, क्या दिक्कत है, कोई उसमें कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है। उसका पता ही नहीं कब से चले जा रहे, वो चली आ रही, उनसे रीकनेक्शन बैठाओ, तो कोशिश तो करनी पड़ेगी, क्योंकि आप लोगों का संपर्क मेरा भी टूटा हुआ था, मैंने रीस्टैब्लिश किया। जैसे मैं आपको बताऊं, एक गणेश देवी है हिंदुस्तान में सबसे बड़े भाषा के ऊपर, अगर किसी आदमी ने काम किया है, प्रोफेसर गणेश देवी ने किया, बड़ौदा में रहते हैं, आजकल बड़ौदा भी छोड़ दिया था जिन्होंने, उन्होंने एक बहुत किताबें लिखी है भाषा विज्ञान पे, भाषा पे, उन्होंने सर्वे भी किया है, पहली मतलब हिंदुस्तान की सारी बोली भाषाओं का सर्वे किया है, बहुत बड़ा काम किया उस आदमी ने। तो वो ये कहते हैं अपनी किताब में कि मैं पहले मराठी और गुजराती साहित्य पढ़ता था, कॉलेज में जाने के बाद अंग्रेजी पढ़ने लगा, और फिर उसके बाद प्रोफेसरी की, तो वो पीएचडी वहाँ से लेके जब तक हम प्रोफेसर बने हमने अंग्रेजी पढ़ी। बाद में जब भाषा के ऊपर मेरी संवेदना जागी, तो मैं फिर से रिकनेक्ट होना चाहता था गुजराती और मराठी साहित्य से, तो मुझे समय लगा, क्योंकि मेरी दुनिया बदल गई। अंग्रेजी की दुनिया अलग है, डूइंग, जैसा मैंने अभी बताया, वो एक एग्जाम्पल है कि आई बर्न्स माय हैंड, दैट्स वन दुनिया, मेरा हाथ जल गया, ये अलग दुनिया। तो उस दुनिया से इस दुनिया में आना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन उसके लिए आपको कोशिश करनी पड़ेगी, कोई आपको ले जाने के प्रेरित करने वाला नहीं है, स्वयं प्रेरित होना पड़ेगा, थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन एक बार कनेक्ट हो गए तो हो जाओ। सर, हर एक इंसान कुछ ना कुछ आइडलाइज करता है, और शायद आइडलाइज करने से इम्प्रूवमेंट भी होता है, तो फिर ऐसी कंडीशंस में आइडलाइज कैसे करना चाहिए कोई भी चीज को? मैं थोड़ा इससे बचता हूँ, देखो प्रेरणा ले, आइडियल जो है वो तो सोच समझ के बनाओ। प्रेरणा तो मेरे जैसे तू छात्र से भी ले सकते हो, तुम्हारे दोस्त से भी ले सकते हो, कोई एक बात पसंद आके प्रेरित किया, उसमें कोई नुकसान नहीं। आइडियल सोच समझ के ही बनाना, जल्दी से मत बनाना, बहुत जल्दी टूट जाते हैं। प्रेरणा किसी से भी मिल सकती है, इससे हिम्मत की प्रेरणा मिली, इससे ईमानदारी की प्रेरणा मिली, इससे बेबाकी से बात करने की प्रेरणा मिली, क्वालिटी है ना प्रेरणा, है ना। तो प्रेरणा किसी से भी ले सकते हो, जहाँ तक वो अपने आप अंदर से आ जाएगा, लेकिन आइडियल तुम बनाओगे जरा बच के बनाना, बनाओ दिक्कत नहीं है, लेकिन सोच समझ के बनाना, जल्दी से मत बनाना। जब दुनिया की थोड़ी समझ आ जाए, देश की थोड़ी समझ में आ जाए, दुनिया की समझ में आ जाए, तब बनाना, नहीं तो बिल गेट्स को बना लोगे और क्या। यही होता है, पर वो चलता नहीं,
हमारे देश का आइडियल जो है वो फकीर की राह है, कोई तरह का नहीं। वो अमेरिका के आइडियल बिल्कुल अलग तरह के हैं। हम कितना भी मिल के इनको पूछ लें, लेकिन हमारे देश का आइडियल तो कोई फकीर ही होगा, जिसके बदन पे ज़्यादा कपड़े नहीं है, जो फकर है, फकीर है, परवाह नहीं करता, ऐसा हमारा आइडियल। तो वो थोड़ा सोचता हूँ मैं कैसे बताऊँ किसको आइडियल। सर आपने सेल्फ कॉन्शियसनेस की बात की, तो एक्सेप्टिंग व्हाट वी आर, तो उस चक्कर में कभी कभी ऐसा होता है कि वी फेल टू अंडरस्टैंड सामने वाला पर्सन और उसको हर्ट हो जाता है, उस वजह से अपने ऊपर ज़्यादा गिल्ट आ जाता है कि मेरी वजह से उसको हर्ट हो गया, विच इज इन द प्रोसेस ऑफ एक्सेप्टिंग, लाइक मैं जैसी हूँ, मैं कुछ आई एम अ फ्री स्पीकिंग पर्सन, तो ठीक है मैंने बोल दिया, बट उसके सामने सामने वाले इंसान को हर्ट हो गया। पर मैंने बोलने की बात नहीं की, मैंने अपने अंदर जो चलता है, मैं जो हूँ अंदर जो हूँ उसको एक्सेप्ट करने की बात। इसका मतलब ये नहीं है कि जो मन में आया वो बोल दूंगा, ये नहीं है। इसी अपने को एक्सेप्ट करने की मैंने बात की बार बार। जैसे हम मैं कौन हूँ, उसमें बहुत कुछ आता है ना, मेरी इच्छाएं हैं, मेरी कामनाएं हैं, मेरे मन में जो है, मैं जो अपने घर परिवार से लेके आया हूँ, मैं अपने समाज से जो लेके आया हूँ, उसको पूरी तरह एक्सेप्ट करना, क्योंकि हम उधर से थोड़े हैं, उसके प्रति एक शर्म का भाव हमारे अंदर है। मैं अगर गांव का हूँ तो मैंने कईयों के अंदर एक मैं देखता हूँ शर्म का भाव रहता है, मैं गाँव का हूँ, ये तो कलकत्ते से आया है, ये तो बम्बई से आया है, मैं तो एक छोटे से गाँव का हूँ, तो उसको लेके झेप रहती है। मैं तो हिंदी वाला हूँ, जो फटाटे से हिंदी बोल रही है लड़की, इसके प्रति झेप रहती है। अपने को पूरी तरह स्वीकार करना, इसकी बात तो नहीं करना कि जो मन में आया बोल दिया, बिल्कुल नहीं। वो तो आपका विवेक इसलिए दिया है, कुछ है विवेक नाम कीजिए कि कहाँ बोलना है, कितना बोलना है, क्या करना है, वो सब, लेकिन उसमें बहुत नाटक नहीं होना चाहिए। देखिए ये मैं कह रहा था कि नाटक नहीं होना चाहिए, कि मन में कुछ चल रहा है और आप एकदम उससे उल्टा कुछ प्रदर्शित कर रहे हैं, उसमें गड़बड़ होता है। सर अभी हमारा पूरा एजुकेशन सिस्टम चेंज हो चुका है, पूरा इंग्लिश की तरफ डाइवर्टेड है, और आप बोल रहे हैं कि उसके सिलेबस में भी बहुत प्रॉब्लम है, और क्योंकि हमें भी लग रहा है, तो सर अब इस पूरे एजुकेशन सिस्टम को इंग्लिश से हटाना और गलत सिलेबस से हटाना और दूसरी जगह पे डाइवर्ट करना बहुत मुश्किल है। इवन अगर हमें भी अब बोला जाए एकदम से चेंज करने के लिए तो हम नहीं करेंगे, इवन पेरेंट्स भी हिंदी मीडियम स्कूल्स को प्रेफरेंस नहीं देते, तो पूरा चेंज कैसे होगा? देखिए पूरा कब चेंज होगा, कैसे होगा, मैं नहीं जानता है ना, और ना मैंने उसका कोई मतलब मेरे बस का भी नहीं है पूरा चेंज करना। मैं जो है उसको आपके सामने रख रहा हूँ, मेरा 25-30 साल का जो अनुभव है उसको सामने रख रहा हूँ, कि चेंज हो ना हो, हम तो थोड़े अपने को तो थोड़ा ठीक कर सकते हैं ना, और अपने लिए, ये कोई देशभक्ति की बात नहीं है, राष्ट्रभक्ति की बात नहीं है, और ये नहीं है, अपने लिए। मेरे अंदर अगर उससे आत्मविश्वास घट रहा है, अगर मैं अंग्रेजी बोल के मेरा सचमुच का निरपेक्ष आत्मविश्वास नहीं बढ़ रहा है, सिर्फ सापेक्ष आत्मविश्वास थोड़ी बहुत बढ़ोतरी हो रही है, वो टिकने वाला नहीं है। क्योंकि कोई अंग्रेज आएगा, मैं देखता हूँ यार मेरे यहाँ लाल बहादुर शास्त्री अकेडमी है, नाम सुना है, सारे IAS के वहीं जाते हैं ट्रेनिंग लेने के लिए मसूरी में, वहाँ पे गोरी चमड़ी के सामने उनका व्यवहार मैंने देखा है कैसा होता है। मेरे अंग्रेज दोस्त हैं, ये मत समझिएगा कि मैं विदेशियों के खिलाफ हूँ, मैं एक मानसिकता की बात कर रहा हूँ। वहाँ पे गोरी चमड़ी के सामने वो घिघियाने से डरते हैं, और अपने धोती पहना हुआ बड़े से बड़ा विद्वान, आपके यहाँ के विद्यानिवास मिश्र बड़े विद्वान, मैं उनको जानता था। अब विद्यानिवास मिश्र की वहाँ ज़्यादा पूछ नहीं होती, कोई एक डायरेक्टर अगर उनको जानते तो अलग बात है, लेकिन उन IAS अफसरों को कोई को पता नहीं है, पर अंग्रेजों का भी उनको पता नहीं है, लेकिन अगर वो वाइट स्क्रीन है
तो एक assumption है कि ये तो जानना ही होगा, इससे हमारा फायदा हो रहा है नुकसान हो रहा है, ये देखने की बात है ना। आप अंग्रेजी बोलिए, मैं उसके खिलाफ नहीं हूं, मैं भी बोलता हूं, किस मानसिकता से बोल रहे हैं ये पैसे, अपने को सुपीरियर मान के बोल रहे हैं क्या, अपने को इंफीरियर मान के बोल रहे हैं क्या, अपनी भाषा को इंफीरियर मान के अंग्रेजी बोल रहे हैं क्या। अभी मैं आपको बताऊं, यहाँ आप कोई 5-star होटल में चले जाइए या 4-star होटल में चले जाइए या कोई फैंसी रेस्टोरेंट में चले जाइए, हमने देखा है कि ज्यादातर लोग क्या करते वहां पे वेटर से, जो बेचारा ज्यादा शायद पढ़ा लिखा भी ना हो भी सकता है, उसे अंग्रेजी में बतियाने लगते हैं, क्या कर रहे हैं भाई, उसको भी नीचा दिखा रहे हैं, अपने अंदर की हीन भावना को भी प्रदर्शित कर रहे हैं। वो अच्छी तरह हिंदी जानता है, आप भी जानते हैं, फिर भी हिंदी नहीं बोलते। मैं सड़क में चलता हूँ मसूरी में, मैं देखता हूँ, मैं जब घूमने जाता हूँ, आपको सच बात बताता हूँ, मुझे रोना आता है। मैं और मेरी पत्नी चल रहे हैं, बात कर रहे हैं, बगल वाले भी वहां से आ रहे हैं, वो बात कर रहे हैं, अच्छी खासी हिंदी में बात कर रहे हैं, जैसे ही हमारे बगल में आएंगे अंग्रेजी में बोल रहे हैं। अंग्रेजी के खिलाफ बात नहीं हो रही, बात मानसिकता की हो रही है। आप मुक्त होना चाहते हैं कि नहीं होना चाहते? एवरीवन वांट्स टू बी फ्री, दिस इज फ्रीडम। अंदर की स्थिति क्या है वो महत्वपूर्ण, बाहर कुछ भी करिए, अंग्रेजी बोलिए, हिंदी बोलिए, कर्नाटक में बोलिए, तमिल में बोलिए, हाउ डज इट मैटर, अंदर में क्या चल रहा है, दैट इज इम्पोर्टेंट, स्थिति क्या है। तो आप दूसरे को बदलने, आप बदलेंगे ना तो कुछ ना कुछ देखे बोले यार ये तो बढ़िया लड़की है, बड़ा इसमें विश्वास दिखाई देता, ये आप छू जाएंगी दूसरे को, आपके एटी को क्या, आपको बोलने की जरूरत नहीं है, वो दिख जाएगा दूसरे को, इसमें कॉन्फिडेंस है यार, सब कुछ बात अलग से, दैट इटसेल्फ विल बी अ चेंज। एक प्रश्न आप पूछ लीजिए आफ्टर दैट। सर जस्ट ऐड टू दिस, ह्यूमन वैल्यूज कोर्स में आप लोग अपनी भाषा में लिख सकते हैं, ये हर एक असाइनमेंट में आपको बोला जा रहा है, ठीक है। सर जैसे आप अभी हमारे इंडियन कल्चर की बात कर रहे थे, मतलब पता आ गया जैसे कौआ अगर बीच में मुकसान आएगा तो मतलब जरूर से पूरा, जैसे जब आपने इंडियन कल्चर की बात की, इसमें हमारे पुराने वेदों में हमें संस्कार में बताया गया कि जैसे कौआ पेड़ के बीच में अगर घोषणा बनाएगा तो ऐसे होता है, ये होता है, मतलब इन लॉजिकल से बताने लगते हम क्यों ऐसी बातें माने जो वेद किसी लगती है, मतलब वो इन लॉजिकल बातें कि हम क्यों माने, कि मतलब कुछ भजी नहीं आपके पास। देखिए पहले तो ये वेद में नहीं लिखा, आप थोड़ा फर्क कर लीजिए क्लासिकल और स्पोक। वेदों में शास्त्रों में जो लिखा गया है उसको क्लासिकल बोलते हैं, जो लोक ज्ञान है, लोक विद्या है, जिसको पढ़ा लिखा समाज पे नहीं है, जो अनपढ़ जिसको आप कहते हैं वो मानता है, उसने अपने अनुभव से सीखा है, तो एक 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 ज्ञान होता है जिसको इंपिरिकल नॉलेज बोलते हैं, एक ज्ञान होता है जिसमें क्यों का प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण होता है, ये क्यों होता है बताओ, एक ज्ञान होता है कि इसका इसकी रिलेशनशिप इसके साथ बैठती है। तो मैंने ये कहा कि मत मानो, पर मैंने करके देखा है कि ये जब कौवे की उस घोंसले की स्थिति देख के वो बारिश होती है नहीं होती, देख लो, मानने की कोई जरूरत है, इतने में कौन तुम्हारा कोई नुकसान तो नहीं हो जाएगा, कि सर ये पोजिशन देख रहे हैं कहाँ बनाए, उसको नोट कर दिया और उस टाइम का मानसून देख लिया, अगर मानसून ठीक है तो बोलोगे ना बात में कुछ दम है हम लोगों ने क्यों को महत्व नहीं दिया मेरे भैया, ये बोला शाम के वक्त दही मत खाओ इससे सर्दी होती है, ये हमारी दादी नानी का ज्ञान है, अंधविश्वास नहीं है, उनके एक्सपीरियंस ने ये बताया। आप और मैं जब बच्चा था ना, आप बेकार की बात करें, साइंस की